गाइस हम सब आ चुके हैं बर्फ़ में, जैसा कि मैंने बताया था, इन कश्मीर की वादियों में घूमने। आप देख सकते हैं जहाँ तक आपकी नज़र जा रही हो ये सारा बर्फ़ है। और ये देखिए शिवम को कैसे दौड़ रहा है बर्फ़ में। आप सोच सकते हैं। आइए और आगे दिखाते हैं और बर्फ़ कितने सारे हैं और कहाँ कहाँ हम जाते हैं। हमने सुना है पहाड़ों की मैगी खाने की मज़ा ही कुछ और होती है, तो हम लोगों ने अभी पहाड़ वाली मैगी बनाई है और भैया बना रहे हैं। ट्राई कर दो भैया। वाह, देखो अब देखते हैं इनका टेस्ट कैसा है और आपको भी बताते हैं आगे। चलो देखते हैं। ये हमारी जो मैगी है बन के तैयार है, देख सकते हैं। 50 भैया 50 रुपये का। ये हमारी मैगी और ये लो भैया पैसा है अपने। ये हमारी मैगी आ गई भाई, हम खा रहे हैं। अब इसको खा के टेस्ट किया जाएगा कैसा है। तो शुभम कैसा, एक चम्मच देना भाई। देखो भाई कैसी है, देखते हैं। और ये रही ठंडी ठंडी जगह पे गरम गरम मैगी। चेस शिवम, चेस ब्रो। ये देखो ठंडी ठंडी बर्फ में। चलो मूविंग करना सीधे से। चाय बना दो।